क्या आपके जॉइंट से भी कुछ ऐसे आवाज़ आती है? पाँव, गर्दन या फिर घुटनों की जॉइंट से क्रैकिंग आवाज़ निकालना बहुत लोगों की आदत होती है। ऐसे करके वो रिलैक्स फील करते हैं। तो फिर ये आवाज़ कैसी है? जॉइंट्स को बेंड करने से क्यों होती है? चलो देखते हैं सच्चाई क्या है। दो हड्डियों की जोड़बंदी को जॉइंट्स कहते हैं। दो हड्डियों के बीच एक तरल चीज होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। ये फ्लूइड हड्डियों के बीच का टकराव को कम करता है। इस फ्लूइड में ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड होती है। जब हम जॉइंट्स को खींचते हैं, जैसे कि उंगलियों को पीछे खींचते हैं, तो ये फ्लूइड एक गैस बबल्स या फिर बुलबुला बनती है। और जब हड्डी पूर्व अवस्था को चली जाती है, उच्च दबाव या फिर हाई प्रेशर की वजह से बुलबुला फट जाती है और आवाज़ निकलती है। फिर वही आवाज़ निकलने में 20 मिनट लग जाता है। यह करने से हम मानसिक तौर पर आराम महसूस करते हैं। ये क्रैकिंग की वजह से आर्थराइटिस नहीं होती है। अगर बार बार हम घुटना, गर्दन और कोहनी को खींचेंगे तो ये लिगामेंट पर असर कर सकती है।